सभी पार्ट इस माध्यम से यूज किया जाता है। बहुत सोलर सोलर क्या होता है, 2 या 2 से अधिक हाथ जुड़ने के लिए इस माध्यम का इस्तेमाल किया जाता है। क्या करना सोलर क्या होता है, इसके माध्यम से क्या करते हैं, सोल्डिंग करते हैं। इसको हम लोग सोल्डिंग करते हैं। इसका मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है, 17 सोलर का जो हमारा मेल्टिंग पॉइंट होता है उसका नाम भी होता है, कितना होता है ऐसा नहीं सोलर कि 2 धातु जोड़ने के लिए इस माध्यम का हम यूज करते हैं। सोलर करते हैं और सोलर क्या है, 2 धातुओं का मिश्रण है। इसी क्या और ऑपरेशन है ये 2 सभी धातु को बाद आसानी से जोड़ने के लिए करते हैं। ऐसे पकड़ने से जोड़ने के लिए हम करते हैं। ऐसी प्रक्रिया है जिसके माध्यम से हम 2 या 2 सभी धातु को बाद आसानी से जोड़ने का कार्य करते हैं। क्या है, एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके माध्यम से हम 2 या 2 साथी धातुओं को बाद आसानी से जोड़ने का कार्य करते हैं। क्या है सभी विद्यार्थी होते हैं हो जाते हैं। एक आता है सब सभी दूसरे का आता है साफ सभी या किसी चीज में होता है साफ सभी ये हमारा खत्म सभी या ये साफ सभी नहीं हो पाते ठीक है। हम लोग जो देखो दुकान करते हैं या इलेक्ट्रॉनिक सामान के तो साफ सभी नहीं होता है। तो साफ सभी क्या है शीशा के लिए मिश्रण होता है ठीक। उससे मेल्टिंग पॉइंट जो करना यूज होता है क्या होता है, जो शीशा के जो मिश्रण का जो सोलर बनाया जाता है उसके मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है 420 से कम। उसके बाद जब हाथ सब्जी होता है या ताला बीज ना होता है इसका ताला बीज जमी इससे करना कितना होता है 350 से 550 से या 1000 से अधिक। अगर आप ये प्रक्रिया और पूछे कि साफ सोलर के दौरान मैग्नेटिक पॉइंट कितना होता है आप लोग इसका क्या समझे से कम और फिर वो बोले कि हाथ सब्जी कितना होता है तो 450 से अधिक और ये याद एक बढ़िया बहुत अच्छी बात ठीक है। उसके बाद जब हम लोग साफ सोलर यूज करते हैं हम लोग तो बताइए बड़ा सब्जी आना साफ सोलर यूज करते हैं। हाथ सब्जी में हम सिल्वर सोलर या किसी का यूज करते हैं। ये सब्जी नायलॉन नहीं होता है ना, ये हमारा हाथ में यूज किया जाता है सिल्वर सोलर या किसी का यूज इसका जो गलना हो रहा है उससे तो पूछे कि हाथ सब्जी किसी करते हैं तो आप बोलिए सिल्वर सोलर ठीक है ना, किसी का सिल्वर सोलर क्योंकि ये किसी के मिश्रण नहीं होता, ये किसी के मिश्रण नहीं सिल्वर सोलर